सुबह सुबह बहादुर शेर राजा एक बड़े पेड़ के नीचे आराम कर रहा था। अचानक आसमान से एक छोटा रंगीन तोता उसके पास उतर आया। तोते ने कहा, राजा, आप इतने ताकतवर हैं, क्या आप उड़ सकते हैं? राजा हंसकर बोला, नहीं दोस्त, मैं उड़ नहीं सकता। मेरी मजबूत मांसपेशियां मुझे तेज दौड़ने में मदद करती हैं, लेकिन तुम्हारे जैसे आजादी से उड़ने की क्षमता मुझ में नहीं है। तोते ने सिर हिलाया और कहा, हम उड़ सकते हैं, लेकिन आप जैसा तेज और साहस हम में नहीं है। तब राजा ने कहा, हर किसी में कोई ना कोई खास क्षमता होती है, यही प्रकृति है। वे दोनों अपनी अपनी खासियतों से खुश हुए।